हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज बात करने जा रहे हैं ड्राई कफ के ड्रग के बारे में। और ये दवा है फिनाइलेफ्रिन, क्लोरफेनिरामिन मेलिएट और डेक्स्ट्रोमेथोपेन हाइड्रोब्रोमाइड। अभी बताते हैं इसके यूजेस के बारे में। इसका यूज होता है ड्राई कफ यानी सूखा खांसी में और कॉमन कोल्ड यानी सर्दी जुकाम में। अभी बताते हैं इस दवा को कैसे और कब लेना है। ये दवाई सिरप फॉर्म में अवेलेबल है मार्केट में और इसको 5 ml करके दिन में 2 बार या फिर 3 बार खाने के बाद लेना है। और ये मार्केट में चेरी कॉफ, एस्कोडिल डी जूनियर बच्चों के लिए और जेरेक्स प्लस नाम से अवेलेबल है। दवाई को 6 साल के नीचे यूज नहीं करना चाहिए।